अरे राजू, एक नंबर दारू है, अब तो मज़ा आएगा पीने में। अबे यार, वहाँ तो भजिया है, दारू के साथ मैं भजिया भी खाऊंगा। चल चुरा लेते। हेलो प्रिंसेस, एक भी नहीं मिलेगा। अबे यार, तू ऐसी क्यों करती है? तू मेरा प्यारा प्यारे, तू ऐसी क्यों करती है यार? जल्दी से चुरा लेता हूँ भजिया। मतलब तू मेरा सबसे पहला प्यार है, लेकिन अब मैं तेरे को ब्रेकअप कर लेता हूँ। चल बाय। अरे वाह, उसको तो पागल बना के हमने तो भजिया भी चुरा ली और दारू भी है। अब दारू, अबे यार दारू इतने खाली क्यों लग रही है? देख लेता हूँ। अबे यार, ये तो खाली है। बीबी, तुमको क्या लगा मेरे को पता नहीं चलेगा? भागो।